आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए एक इन्फिनिक्स का मॉडल आया है जिस पर हमें डिस्प्ले चेंज करना पड़ेगा। तो मेरे पास एक JRC कंपनी का डिस्प्ले था, तो सबसे पहले मैं उसको चेक करने में लग जाता हूँ और मोबाइल पे चार्ज नहीं था तो मुझे चार्जिंग पे लगा के इसको ऑन करके चेक करना पड़ा। तो यहाँ पर इसका जो टच वगैरह सब कुछ यहाँ पर मेरे को ठीक लगा, मतलब अपना जो डिस्प्ले है वो ठीक ही है। तो अभी पुराना डिस्प्ले हटा के इस पर नया डिस्प्ले डालेंगे। तो यहाँ पर पुराना डिस्प्ले को पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद ही हम नया डिस्प्ले डाल सकते हैं। तो पुराना डिस्प्ले को मुझे हॉट गन से मुझे डिसेंबल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर डिसेंबल प्रोसेस हो गया है और मेरा नया डिस्प्ले एक बार और फ्रेम में लगा के मैं चेक कर रहा था ताकि बाद में इसमें से कोई प्रॉब्लम ना निकले, और यहाँ पर ये प्रोसेस पास हो जाता है। तो अभी हम इस पर डिस्प्ले लगा के एकदम प्रॉपर तरीके से फिट कर दी है। तो आज का ब्लॉग यहीं पर खत्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।